अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैर से होंगे। मैं हूं अमारुल हसन, आप देख रहे हैं अमाद इलेक्ट्रिक यूट्यूब चैनल। आज एक फिर नई वीडियो के साथ आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है कि आप कैपेसिटर कैसे चेक कर सकते हैं कि ठीक है या गलत। तो उसके लिए हमें सबसे पहले सीरीज बोर्ड की ज़रूरत पड़ेगी और उसके बाद हमारे पास एक सीरीज केबल है। तो इसको हम लगा लेंगे और चेक करेंगे कि क्या हमारे सीरीज बोर्ड ठीक है। तो ये देखें, जैसे ही टच की तो बल्ब हमारा ग्लो करने लग गया। तो ये हमारे पास 3.5 का कैपेसिटर है। इसको चेक करते हैं या सही है या गलत। तो आप देखें, हल्का सा बल्ब ग्लो करने लग गया। तो ये हमारा कैपेसिटर ठीक है। तो और उसके बाद इसको शार्ट कर दें, इसमें करंट होता है इस तरीके से। और उसके बाद ये भी 3.5 का है, इसको ही चेक कर लेंगे। तो ये भी कैपेसिटर हमारा ठीक है। और उसके बाद हमारे पास हैं 4.5 के कैपेसिटर। ये पेडेस्टर फैन में इस्तेमाल किए जाते हैं। और ये 4.5 का कैपेसिटर है, इसको पेडेस्टर फैन में हम इस्तेमाल करते हैं। तो इसको ही इसी तरीके से चेक कर लेना है। ये देखें, जितनी कैपेसिटर की पावर होती है उतनी बल्ब ज़्यादा ग्लो करने लगता है। और इसके बाद एक और हमारे पास 4.5 का है, तो इसको ही चेक कर लेंगे। ये देखें, और उसके बाद हमारे पास कैपेसिटर आ जाता है दा यूएफ का। ये वॉशिंग मशीन और कूलर पंप में इस्तेमाल किया जाता है। तो इसको जैसे ही लगाएंगे तो ये देखें, बल्ब ज़्यादा ग्लो करने लगे। तो इसको आप आपस में तारें शार्ट कर दें। और उसके बाद जो हमारे पास है ये VUF का कैपेसिटर है। ये हमारे मोटर पंप में लगाया जाता है। तो इसको ये इसी तरीके से चेक कर लेंगे। ये देखें, इसको जैसे ही लगाया इसका बल्ब और ज़्यादा ग्लो करने लगा। यानी जितना कैपेसिटर का पावर है इस हिसाब से बल्ब ग्लो करने लगा। तो आप जब भी कैपेसिटर चेक करें तो आप सीरियस बोर्ड में कैपेसिटर चेक किया करें। तो ट्रैक आप चेक करेंगे तो कैपेसिटर फट सकता है। छोटी सी वीडियो में समझ आ गया होगा कि कैपेसिटर कैसे चेक किए जाते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। नेक्स्ट वीडियो में मैं कैपेसिटर ख़राब की अलामत बताऊंगा कि उसमें ख़राबी कैसे आ सकती है। मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट टॉपिक पर। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।